अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। और आज के इस वीडियो में जो मैं रेसिपी बना रही हूँ, रेसिपी नहीं गए वो जस्ट मैं आज एक ऐसा कावा बनाने लगी हूँ जो आप लोग पियो तो खांसी का आराम। तो बहुत सारे सिरप मेडिसिन यूज़ करते हैं तो वो इफेक्ट नहीं करती, लेकिन अगर आप रेगुलर ये ऐसा कावा बना के पियेंगे तो उम्मीद करती हूँ कि सारी खांसी आप लोगों की दूर हो जाएगी। तो इसलिए आप देखें मैं कैसे बना रही हूँ, उसी तरीके से बना के रोज़ आप भी पिया करें। तो करें और लाइक करना ना भूलें। तो आपको इसी तरह रोज़ नई नई चीज़ें बना के दिखाते रहेंगे। चले आए देख। अब सबसे पहले ये मैंने जितने मेंबर ने पीना है उतने हिसाब से पानी के कप डाल दिए हैं। जैसे 3 मेंबर पियेंगे तो ये 3 मेंबर के हिसाब से मैं बना रही हूँ। तो ये अदरक है, अदरक को लेना है इसे और इसके जस्ट छोटे छोटे पीस करने और उसको फिर इसमें हम अब ये अदरक के छोटे छोटे पीस करके ऐसे डाल देंगे। तो इसमें पानी के उबलने तक ये अच्छी तरह खूब इसको पकाएं। जब इसको पका लेंगे, अब मैंने पानी में अदरक डाल चुकी हूँ। अब इसमें एक आप जो है ना वो एक लौंग आप डाल देंगे, क्योंकि लौंग भी बहुत अच्छा गले के लिए होता है, बहुत गले को आराम देता है। तो इसमें आप ये एक लौंग इसमें पानी में डाल देंगे। ये भी जब पानी उबलता रहेगा तो ये भी अपनी सारी जो लौंग अपनी जो है उबलने के साथ साथ ये भी पकता रहेगा और इसके अंदर लौंग का जायका भी आएगा। अब ये मैं थोड़ा सा चुटकी से इतना सा ये जो नमक है ये इतना सा डालूंगी। ये बहुत नमक भी बहुत गले के लिए अच्छा होता है। अमूमन लोग गरारे करते हैं तो उसमें नमक काम आता है, तो आप इसमें भी थोड़ा सा इतना सा नमक ऐड कर सकते हैं। अब ये मैं थोड़ी सी इसमें ये सौंफ डालने लगी हूँ। ये इतनी सी मैं ये सौंफ डालूंगी इसमें। ये सौंफ भी जो है ना ये भी बहुत अच्छी होती है, तो आप इसमें कावा बनाने के लिए सौंफ भी थोड़ी इसमें ऐड कर दें। चलिए अब इसमें इतनी सी हस्बे मामूल जो है ना ये थोड़ी सी 10 पत्ती डाल देंगे इसमें। थोड़ी सी और ले लेते हैं, बस इतनी सी पत्ती इसमें डाल देंगे ताकि वो थोड़ा सा पत्ती का वो टी का थोड़ा टेस्ट आए। अब ये लाइट टी देखें ये तैयार हो चुकी है। अदरक का कावा ऐसा होता है। और इसमें अब ये शहद जो है ना ये तो वैसे ही इतना फ़ायदेमंद होता है, लोग वैसे इसको चम्मच में डाल के, अगर ज़्यादा खांसी होती है तो हम छोटे बच्चों को चम्मच में डाल के थोड़ी काली मिर्च डाल के ऐसे दे देते हैं, तो उससे गला जो है ठीक हो जाता है। अब इसमें कावे में थोड़ा सा 2-3 ऐसे कतरे डाल लो, वो भी आपके फ़ायदेमंद के लिए। अब ये देखें ये कावा तैयार हो चुका है। इसको इसी तरह रेगुलर आप रात को सोने से पहले बना के इस तरह का पियेंगे, इससे आपकी खांसी भी ख़त्म हो जाएगी, गले में दर्द है वो भी आराम आएगा और आपका गला सही भी हो जाएगा। आप आरामदेह फील करेंगे, कंफर्ट फील करेंगे और आपको रात को अच्छी नींद भी आएगी। तो उम्मीद करती हूँ आप लोग मेरे इस रेसिपी को ज़रूर, इसके कावे का बनाने का तरीका जो है इसको ज़रूर ट्राई करेंगे और आपको भी आराम मिलेगा। चले अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अब हम नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ मिलेंगे नए स्टाइल के साथ। अल्लाह हाफिज़।